गांव में किसान कबूतर से दोस्ती, दाना, पानी देता और कबूतर उसके पास आकर बैठता। एक दिन कुछ मजदूर खेत में काम करने आए। तेज धूप थी और वे थक चुके थे। किसान ने उन्हें पानी पिलाया और छांव में आराम करने दिया। कबूतर यह सब देख रहा था। अगले दिन कबूतर दाना लाकर मजदूरों के पास डालने लगा, मानो वह भी उनका ख्याल रख रहा हो। यह छोटी सी घटना बताती है कि प्रेम, दया और सहयोग सिर्फ इंसानों में ही नहीं बल्कि जानवरों में भी होता है। किसान, मजदूर और कबूतर की यह दोस्ती दिल को छू लेने वाली थी। यही है असली इंसानियत और प्रकृति का सौंदर्य।